घर में हेयर कंडीशनर्स कैसे बनाएं? नीम कंडीशनर। नीम एक बहुत अच्छा कंडीशनर है। इसकी पत्तियों को पानी में उबालकर उसके पानी से बाल धोने से डैंड्रफ और फंगस जैसे समस्या दूर हो जाते हैं। एलोवेरा कंडीशनर। इसकी पत्तियों से जैन निकाल लें और 1 चम्मच नींबू का रस मिला लें। इसे अच्छी तरह मिलाकर बालों पर 10 मिनट तक लगाकर रखें। दही और अंडे। 1 कटोरी में अंडा और दही डालकर दोनों को अच्छे से मिलाएं। पेस्ट को 10 से 15 मिनट तक बालों में लगाकर छोड़ दें। विनेगर कंडीशनर। शैम्पू करने के बाद 1 मग पानी में लगभग 1 ढक्कन विनेगर डालें और इस पानी से बालों को धो लें। दोस्तों, ये टिप्स आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।